यार, इतना रात में कौन आ गया? साला सही से सोने भी नहीं देता। रुको, डरने की जरूरत नहीं है। अरे तुम चुड़ैल हो, चुड़ैल, डर तो लगेगा ही। मैं तुमको यहाँ डराने नहीं आई हूँ। तो फिर यहाँ क्यों आई है? बाहर बहुत बारिश हो रही है और मैं पूरा भीग चुकी हूँ। तो हम क्या करें?